क्या होगा गाइस अगर हम चलती फिरती बाइक को ट्रक से ठोक देंगे। ऐसे कुछ एक्सपेरिमेंट करा है क्रेजी एक्सप्रेस जी ने, यानी कि हमारे अमित भाई ने। तो वीडियो का सारा क्रेडिट भी उन्हीं को हो जाएगा। चलो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप एक सच्ची इंडियन है तो इस वीडियो को प्लीज एंड तक जरूर देखना। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब वही करेगा जो इस वीडियो को इंडिया से देखेगा। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा। चलो शुरू कर देगा। वही क्या गाइस, पहले तो हम इसे सामने रखते हैं। ये क्या गाइस, इसने तो बाइक का अच्छी तरह चित्र उड़ा दिया। देख सकते हैं इसका एक भी हिस्सा ढंग से नहीं बचा है, कोई भी सारा हिस्सा सब फूट रखा है इसका। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तक वीडियो में बाय बाय।